पब्लिक सेफ्टी का नियम है, पेट्रोलिंग पर कम से कम 2 लोगों की टीम जानी चाहिए। जरा संभल कर, क्योंकि वो एक डीमन है। मैं आ गई, सावधान इंसान, क्योंकि मैं हूँ पावर। क्या तुम ही हो मेरे पार्टनर? पावर? ये कैसा नाम है पावर? और तुम एक डीमन हो? एक डीमन को डेविल हंटर बनने की इजाजत किसने दे दी? कोई दिक्कत नहीं है, तब आके काम करेंगे। हम बालक देसी, मैंने पटाई तेरी छोरी का लेसी। हम नीरज चोपड़ा, तू लियोनल मेसी, जिसे बुरा लगा कि ऐसी की तैसी।